वेलकम टू बाबूराम इंटरप्राइजेज। आज हम लेके आते हैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन सा ऑफर जो कि होने वाला है वॉशिंग मशीन पर। अगर आप हमारे यहाँ से एक वॉशिंग मशीन परचेज करते हो तो आपके लिए दिया जाएगा एक सीलिंग फैन बिल्कुल ही फ्री। वॉशिंग मशीन होने वाला है गोदरेज कंपनी का। सेकंड ऑफर होने वाला है हमारा मिक्सर ग्राइंडर पर। अगर आप हमारे यहाँ से मिक्सर ग्राइंडर परचेज करते हो तो आपके लिए एक आयरन बिल्कुल फ्री दी जाएगी जो कि होने वाली है 750 वाट की। अगर आप इस ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं तो हमारे शॉप पर विजिट करें। धन्यवाद।